इको झटके के नाल थले लिया सकते हैं। तो धरन अपनी उस वेले धुन्नी के थले धड़कनी शुरू हो जानी है। हाँ जी, परमेश वर्ड चैनल सारिया का स्वागत है जी। सो मेरा नाम है जी हरदीप। अज की इस वीडियो आपूँ दसागे कि जे थोड़ी धरन उपर न चढ़ गई है तो उन्होंने आपको झटके के किमें ठीक करना है। दोस्तों कई बार इदा होंगी कि धरन अपनी धुनी तो थले हिस्से चल जाती है, कई बार खब्बे या कई बार सज्जे या कई बार धरन अपनी उपर न चले जाती है। तुहानू अगे मैं बोर्ड से समझाया कि आप मन लें अपनी धरन है तो कई बार धरन इस हिस्से चली जाती है। सो अज की इस वीडियो में आपां दसांगे जे तुहाडी धरन इत्थों इत्थे आई हुई है तो आपां इहनूं इक्को ही झटके दे विच किवें थले लिया सकते हैं। आपां जदों ही इत्थों धरन अपनी थले ले आउणी आ तां आपणा जिन्ना भी धरन नाल रिलेटड प्रॉब्लम आ उसे वेले सॉल्व हो जाणी आ। इहदे विच आपां कोई पेट की मालिश नहीं करनी हैगी, कोई इहदे विच आपां परहेज नहीं करना, आपां अपनी धरन नूं आप ही खड़े खड़े इको झटके के नाल थले लिया सकते हैं। तो धरन अपनी उस वेले धुन्नी के थले धड़कनी शुरू हो जानी है। दोस्तों दूसरी गल मैं तुहानूं इह दसदा है कि धरन नूं हिलाउणा कोई वड्डी गल नहीं हैगी। तुसीं इहनूं हिला के इधर उधर जिधर मर्जी कर सकते हैं। सब तो वड्डी गल इह है कि उहनूं आपां टिकाणे ते लिया के धुन्नी के थले लिया के उहनूं आपां पकाउणा किद्दां आ। हुण सारे भैण भरावां दे नाल इही प्रॉब्लम हुंदी आ कि धरन आपां मिला के टिकाणे ते लै आने पर इत्थे टिकदी नहीं। सो वीडियो के अखीर विच तुहानूं मैं इह दसूंगा कि आपां इहनूं इत्थे पकाउणा किद्दां आ। जद तक इत्थे पकदी नहीं धरन जिन्नी मर्जी मिलाई जाओ जो मर्जी खाई जाओ नहीं सैट होनी इह। सो आपां हुण मैं तुहानूं दसदा आ कि आपां इस धरन जिहड़ी उपर चढ़ चुकी आ इहनूं आपां थले किद्दां लै के आउणा। ਇਹ ਵੀਡੀਓ ਸਿਰਫ ਉਹਨਾਂ ਵਾਸਤੇ ਆ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੀ ਧਰਨ ਇੱਥੇ ਗਈ ਆ। ਦੇਖੋ ਦੋਸਤੋ ਜੇ ਤੁਹਾਡੀ ਧਰਨ ਖੱਬੇ ਸੱਜੇ ਜਾਂ ਥੱਲੇ ਧੜਕਦੀ ਆ ਤੇ ਇਹ ਤਰੀਕਾ ਤੁਸੀਂ ਨਹੀਂ ਯੂਜ਼ ਕਰਨਾ। ਸੋ ਤੁਹਾਡੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੀ ਖੱਬੇ ਸੱਜੇ ਜਾਂ ਥੱਲੇ ਧੜਕਦੀ ਆ ਉਹਨਾਂ ਵਾਸਤੇ ਮੈਂ ਫਿਰ ਕਿਸੇ ਦਿਨ ਕੋਈ ਹੋਰ ਵੀਡੀਓ ਬਣਾ ਕੇ ਦੱਸੂਗਾ ਕਿ ਉਸ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਆਪਾਂ ਕਿਵੇਂ ਸੈੱਟ ਕਰਨਾ ਆ। ਸੋ ਦੋਸਤੋ ਜਦੋਂ ਇੱਥੋਂ ਧਰਨ ਇੱਥੇ ਆ ਜਾਣੀਆਂ ਤਾਂ ਆਪਣੇ ਇਹ ਪਿੰਨੀਆਂ ਪੇਨ ਕਰਦੀਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਆ। ਸੋ ਉਹ ਜਿਹੜੀਆਂ ਪਿੰਨੀਆਂ ਪੇਨ ਹੋਣ ਦੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਆ ਨਾ ਉਹ ਵੀ ਉਸੇ ਵੇਲੇ ਠੀਕ ਹੋ ਜਾਣੀ ਆ। ਸੋ ਦੋਸਤੋ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਦਾ ਹਾਂ ਕਿ ਜਦੋਂ ਆਪਣੀ ਧਰਨ ਇਸ ਹਿੱਸੇ ਵਿੱਚੋਂ ਹਿੱਲ ਕੇ ਇੱਥੇ ਆਉਂਦੀ ਆ ਤਾਂ ਇੱਥੇ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਭਾਰਾ ਭਾਰਾ ਮਹਿਸੂਸ ਹੋਣਾ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਆ ਕਿਉਂਕਿ ਇੱਥੇ ਪੇਨ ਵੀ ਹੁੰਦੀ ਆ ਅਤੇ ਇੱਥੋਂ ਪੇਟ ਫੁੱਲਣਾ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਜਾਂਦਾ। ਅਤੇ ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਪਛਾਣ ਕਿੱਦਾਂ ਕਰੋਗੇ ਕਿ ਧਰਨ ਸਾਡੀ ਇੱਥੇ ਆ ਜਾਂ ਇੱਥੇ ਆ ਜਾਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਤਾਂ ਆ? ਦੋਸਤੋ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣਾ ਅੰਗੂਠੇ ਇਸ ਤਰੀਕੇ ਇੱਥੇ ਰੱਖ ਲੈਣੇ ਆ, ਇੱਥੇ ਥੋੜ੍ਹੇ ਜਿਹੇ ਵਿੱਚ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਦੱਬਣੇ ਆ, ਜ਼ਿਆਦਾ ਨਹੀਂ ਵਿੱਚ ਨੂੰ ਦੱਬਣੇ ਹੈਗੇ। ਸਿੱਧੇ ਤੁਸੀਂ ਖੜ੍ਹ ਜਾਣਾ, ਬਿਲਕੁਲ ਥੱਲਿਓ ਬਰਾਬਰ ਵਾਲੀ ਜਗ੍ਹਾ 'ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਖੜ੍ਹਨਾ ਆ, ਉੱਚੇ ਨਵਾਂ ਨਹੀਂ ਖੜ੍ਹਨਾ ਹੈਗਾ। ਸੋ ਇੱਥੋਂ ਜਦੋਂ ਹੀ ਤੁਸੀਂ ਥੋੜ੍ਹੇ ਅੰਦਰ ਨੂੰ ਦੱਬ ਕੇ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੈਂ ਪਹਿਲਾਂ ਹੌਲੀ ਦੇਣ ਕਰਕੇ ਦਿਖਾ ਦਿੰਦਾ, ਫਿਰ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਕੰਮ ਝਟਕੇ ਨਾਲ ਕਰ ਸਕਦੇ ਆ। ਅਤੇ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਕੋਈ ਨੁਕਸਾਨ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ, ਪਰ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਖਾਲੀ ਪੇਟ ਕਰਨਾ ਆ, ਖਾਣਾ ਖਾਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ ਹੈਗਾ, ਠੀਕ ਆ ਜੀ? ਆਹ ਦੇਖੋ ਜਿਹੜਾ ਆਪਾਂ ਝਟਕਾ ਛੋਟਾ ਜਿਹਾ ਲਾਉਣਾ ਆ ਉਹ ਆਪਾਂ ਇਸ ਤਰੀਕੇ ਧੁੰਨੀ ਵੱਲ ਨੂੰ ਲਾਉਣਾ। ਇਹ ਉੱਦਾਂ ਤਾਂ ਇੱਕੋ ਝਟਕੇ ਵਿੱਚ ਆ ਜਾਂਦੀ ਆ, ਪਰ ਜੇ ਤੁਹਾਡੀ ਨਹੀਂ ਆਈ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਦੁਬਾਰਾ ਫਿਰ ਲਗਾ ਸਕਦੇ ਆ। ਆਹ ਹੈਗੀ ਆਪਣੀ ਕੌਡੀ ਵਾਲਾ ਹਿੱਸਾ ਅਤੇ ਕੌਡੀ ਅਤੇ ਧਰਨ ਦੋਵੇਂ ਹੀ ਚੀਜ਼ਾਂ ਇੱਥੇ ਇਕੱਠੀਆਂ ਹੋ ਜਾਂਦੀਆਂ ਹੈ। ਸੋ ਤੁਸੀਂ ਇਸ ਤਰੀਕੇ ਇੱਥੇ ਆਪਣੇ ਰੱਖ ਕੇ ਇੱਦਾਂ ਝਟਕਾ ਮਾਰਨਾ। ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਇੱਦਾਂ ਝਟਕਾ ਮਾਰੋਗੇ ਤੁਹਾਡੀ ਜਿਹੜੀ ਨਾਭੀ ਇੱਥੇ ਗਈ ਹੋਈ ਆ ਉਹ ਆਪਣੀ ਇੱਥੇ ਟਿਕਾਣੇ 'ਤੇ ਆ ਜਾਣੀ ਹੈ ਇੱਕੋ ਝਟਕੇ ਦੇ ਨਾਲ। ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੈਂ ਦੁਬਾਰਾ ਕਰਕੇ ਦਿਖਾਉਂਦਾ, ਇਸ ਤਰੀਕੇ ਤੁਸੀਂ ਰੱਖ ਲਿਆ ਇੱਥੇ, ਨੋਰਮਲ ਖੜ੍ਹੇ ਆ, ਕੋਈ ਜ਼ਿਆਦਾ ਪ੍ਰੈਸ਼ਰ ਨਹੀਂ, ਅੰਦਰ ਨੂੰ ਜ਼ਿਆਦਾ ਨਹੀਂ ਦੱਬਣਾ ਹੈਗਾ, ਬਸ ਹਲਕਾ ਆ ਤੁਸੀਂ ਦੱਬ ਕੇ। ਬਸ ਆਹ ਝਟਕਾ ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਇੱਕ ਮਾਰਿਆ ਤੁਹਾਡੀ ਨਾਭੀ ਉਸੇ ਵੇਲੇ ਟਿਕਾਣੇ 'ਤੇ ਆ ਜਾਣੀ ਆ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਤੁਸੀਂ ਦੋਸਤੋ ਪਾਣੀ ਪੀ ਕੇ ਦੇਖਿਓ, ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣਾ ਪਾਣੀ ਪੀਵੋਗੇ ਨਾ ਉਸੇ ਵੇਲੇ ਤੁਹਾਡਾ ਪਾਣੀ ਢਿੱਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਚਲੇ ਜਾਣਾ ਆ, ਉੱਪਰ ਨਹੀਂ ਅਟਕੂਗਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਕੀ ਹੋਇਆ ਤੁਹਾਡੀ ਧਰਨ ਟਿਕਾਣੇ 'ਤੇ ਚਲੀ ਗਈ ਆ।
उस तो बाद जो तुसी लंबे पै के अपनी धरन इस तरीके वेखोगे तो धरन जी वो नाभी के थले धुनी के थले धड़केगी। सो दोस्तों जिहड़ा मैं तुहानूं इह तरीका दस्या बहुत ही वधिया तरीका आ। तुसीं कितें वी गए होए आ बाहर आ तुहाडी धरन हिल गई आ, क्योंकि जदों धरन हिलदी आ तां उह जिहड़ी फीलिंग आ पेन आ उह सिर्फ उही बंदा महसूस कर सकदा आ जिहनूं उह प्रॉब्लम लगी हुई आ। सो इह तुसीं कितें वी यूज़ कर सकदे आ, पर हाँ तुहानूं सिर्फ मैं दो गल्लां दस्सियां आ वी इक तां जे तुहाडी धरन इह तहां आ उपर आ तां तुसीं ये वाला तरीका यूज़ करना है। दूसरा तुसी ये तरीका खाली पेट यूज करना है तो एक जगह बराबर खड़े होके करना है, उच्चे नीवी जगह पर नहीं करना है तू, ठीक है। हम जो धरन पकाने का तरीका आ, पकाने का तरीका यही है दोस्तों, ठंडिया चीज़ा खाओ, गर्म चीज़ा खानिया बंद कर दो। आपू हरेक वीडियो के दसते हैं। सो मैं अपने भाई साहब उन्हों का बहुत बहुत धन्यवाद है जिन्होंने सानू यह तरीका दसिया, तो असी चलो आप फायदा लैके इस चीज़ का तो आप वीडियो बना के पा दी, तो होर कई भैन भरा इस चीज़ का फायदा ले रहे हैं। सो अपना जो दही वाला नुस्खा आया सानू एक अमृतसर तो कमेंट आया सगा, जे मैनू कमेंट मिल गया तो मैं हुण तुहानू स्क्रीन पर भी जरूर दिखाऊंगा। वो कहिंदे वी साडी वाइफ दे ये प्रॉब्लम सीगी तो उन्होंने ये 10 दिन नुस्खा अपना यूज़ किया, तो उन्होंने 10 दिनों के विच फर्क पैना शुरू हो गया सगा, ठीक हो गए सगे। तो हुण उन्होंने दोबारा फिर कमेंट किया दसण वास्ते, फीडबैक देण वास्ते कि यह नुस्खा तुसीं बहुत ही वधिया पाया होया है, तो सब नूं फायदा हो रहा, तो सानूं भी इस चीज़ का फायदा होया है। तो तुसीं धरन नूं पकाउण वास्ते ठंडिया चीज़ा खानिया शुरू करो। हुण मोहरे वैदर चेंज हो जाणा आ तां तुसीं आराम दे नाल जिन्नियां मर्जी ठंडिया चीज़ा खा सकदे आ दोस्तों, उहदा कोई भी नुकसान नहीं हैगा। सो जिन्हां नूं धरन की प्रॉब्लम उहनां तां फायदा ही फायदा है ठंडिया चीज़ों का, जिन्नियां खाणगे उन्ना ही पेट उन्हों का रिलैक्स रहेगा। सो दोस्तों अज का यह धरन ठीक करने वाला तरीका तुहानू किहो जिहा लगा मैनू कमेंट करके जरूर दसना। सो चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल सबसक्राइब भी जरूर करना है।